देखो यार, सालों पहले जब राइट ब्रदर ने पहले बार प्लेन को उड़ाया था तो पूरा दुनिया आश्चर्यचकित रह गया था। क्या इतने सालों बाद भी आपको पता है कि एक एरोप्लेन आसमान में उड़ता कैसे है? तो आओ जानते हैं इसके पूरे डायनामिक्स को। तो समझते हैं। जैसे मान लो ये एक एरोप्लेन है, डायग्राम पे मत जाना, मेरा ऐसा ही डायग्राम होता है। अब देखो इस एरोप्लेन का जो ये पंखी है इसको कहते हैं विंग फॉइल। विंग को मान लो मैंने यहाँ पे निकाल के रख लिया। अब देखो इस विंग का दो पार्ट होगा, एक होगा ऊपर वाला हिस्सा, एक होगा नीचे वाला हिस्सा, ठीक है। अब इस विंग का डिजाइन कुछ इस तरह से किया जाता है कि जो ऊपर का हवा का मॉलिक्यूल्स है इस पंखा के ऊपर वाला वो बहुत तेजी से इधर उधर भागना शुरू कर देता है जब प्लेन उड़ता है। अब कोई भी चीज बहुत तेजी से भागता है यानी उसका स्पीड बढ़ जाता है। अब स्पीड बढ़ने से क्या होता है, उस जगह प्रेशर कम जाता है। स्पीड बढ़ने से उस एयर मॉलिक्यूल्स का प्रेशर कम जाता है। ये मैं नहीं कहा, ये बर्नौलीज का प्रिंसिपल कहता है। लेकिन जब तुम इसके नीचे वाले पार्ट पे देखोगे तो यहाँ पे हवा इसके कंपैरिजन में स्लो मूव करता है। इस वजह से यहाँ पे प्रेशर क्या होता है, बहुत ज्यादा रहता है एज कम्पेयर टू ये वाला पार्ट। अब इधर प्रेशर ज्यादा है और इधर प्रेशर कम है, इसका मतलब ये वाला पूरा ऐसे उठा के इसको रखेगा, क्योंकि हवा कम प्रेशर से ज्यादा प्रेशर की तरफ भागना चाहेगा। इस वजह से ये इसको ऊपर उठा के रखता है और इस तरह एरोप्लेन मस्त हवा में उड़ते रहता है।